मुझे नींद आ रही है। ये ऑस्कर खुर्राटे भर रहा है, मुझे सोने नहीं दे रहा। ऑस्कर भाई जरा उठो। मोगू क्या हो गया? क्यों उठाया मुझे? तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम्हारी खुर्राटों की वजह से मैं सो नहीं पा रहा। मोगू तुम टेंशन मत लो, अब तुम आराम से सो जाओगे। मैंने नाक में रुई लगा ली है, अब तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब सोना ना आराम से। ये क्या? ये भूकंप कहाँ से आ गया? ऑस्कर भाई जल्दी भागो यहाँ से, वरना हम फंस जाएंगे। ये क्या? ऑस्कर भाई तो वाइब्रेशन मोड में चले गए, इसी की वजह से ये भूकंप आ रहा है। अब मैं कैसे सोऊंगा?